एवरीबडी, माय सेल्फ नमस्ते सुमेधा कुलकर्णी। आई वेलकम यू ऑल फॉर अवर स्पेशल प्रोग्राम ऑफ दो हटके भाई, प्रेजेंटेड बाय रविंद्र सिंह भाटिया एंड मनमित सिंह भाटिया। सो वी आर वेरी ग्लैड टू सी यू ऑनलाइन आफ्टर अ लॉन्ग गैप। वेरी हैप्पी टू सी यू, मोस्ट वेलकम। सो आई एम जस्ट एडमिटिंग ऑल अवर गेस्ट एज एन ऑडियंस। We are having good number of people joining from various places. So I would request everybody to keep their microphone on mute and video on off mode so that we can actually enjoy the program in a better manner. I am making a Facebook live also right now. Yeah, great to see you. Welcoming everybody. Thank you so much for joining us. We're very glad to see you as a part of Hatke Music audience. Thank you so much. I request everybody to please keep your microphone on mute and video on off mode so that we can enjoy our program in a better manner. Thank you so much for joining. So Hatke, let me give you a brief background of Hatke Music, Hatke platform. So it was created 2.5 years back by Shirish Kulkarni. It was his dream come true that it should set up some platform which is basically giving an opportunity for new aspirants to learn music, to learn singing and present themselves. It started to spread happiness during the lockdown period. And we have almost conducted around 25 plus programs online. This was one of the more important objective was to create a revenue opportunity for the musical fraternity also. So we are very glad to tell you that this is a 29th program, and the whole Hatke music journey started with online programs, doing all the live streaming of the songs the singers were performed. So we have, let me give you a brief background of Hatke platform. The whole platform was started by Shirish Kulkarni. It was his brainchild. This was done 3 years back, and during pandemic lockdown, the intention of this platform creation was to actually spread happiness, to create opportunity for the new music aspirants, as well as create a revenue opportunity for the musical fraternity. And with this aim, we started this whole journey and completed around 25 plus programs. The first few programs were done with live singing, and then we shifted to actually doing the song recordings in the studio under the able guidance of Nikhilji Mahamuni, who is a music, well-known music director. We'll know more about him as we proceed with the program. And recently we have done actually the on-stage programs also. So it's absolutely a fantastic journey of a lot of music aspirants joining us and learning through this process under the music director's guidance and performing online on stage. This special program of Do Hatke Bhai is will be presented by Ravindra Singh Bhatia and Manmeet Singh Bhatia. We'll know more about it. I really want to thank each and every one of you for joining us, taking out time, always supporting us, always helping us, and enjoying our journey. So we are almost about to start the program. So I think I should introduce our anchor today. So Sudhanshu, can I request you to come on stage? Sudhanshu Agashe is our anchor for today. So I am glad to introduce him. He says that he is a mechanical engineer by choice, but an IT professional by chance. So anyway, his musical journey is very good, and anchor plays a very critical role in bridging the gap between audience and the performers. So he's going to play that journey, and we will be traveling with him in the Do Hatke Bhai program. So let me briefly introduce Sudhanshu. He is a very passionate music lover.
He has been listening to Rafi songs during his childhood days, teenage days, and even adulthood. And then slowly he shifted to listening to music in the form of Sugam Sangeet, Natya Sangeet, or even some ghazals. So that's really nice of you, Sudhanshu. And as you know, that Pune is very much well known for the Savai Gandharva Festival, which is a very classical and semi-classical music festival. And he has been attending a Savai Gandharva program in his past, and I would say making him ready towards listening to more and more music. He has been doing this kind of musical anchoring program at his family friends function level also. If I want to tell more about him, he loves traveling. He loves trekking. He has done a lot of trekking in Sihanoukdi, Himalayan ranges. He loves driving bullet, his favorite vehicle, and recently he started driving on in doing the road trips on jeep also. So Sudhanshu is a very energetic person. He organizes a lot of mehfils at family and friends level and enjoys serving good music and food to them. If you ask him how is your life, then he will definitely say that my life is all set on four pillars: reading, traveling, trekking, and listening to good music. So let's welcome Sudhanshu. I'm really glad that you are with us to anchor the program, and I will hand it over to you. Take us through the journey of Do Hatke Bhai. Thank you so much. थैंक यू सुमेधा जी एंड वी आर डॉट ऑन टाइम। तो हम शुरू करते हैं अपना ये प्रोग्राम। सो नमस्कार रसिकहो, हटके ग्रुपचा हा 29वा कार्यक्रम आहे। सुमेधा जींनी जसं सांगितलं की गेल्या 2.5 वर्षात 29 कार्यक्रम करण्यापर्यंत हटके ग्रुपची मजल गेली आहे आणि हा जर्नी असाच पुढे चालू राहील। तर आपण ह्या कार्यक्रमात ऐकणार आहोत भाटिया बंधूंनी गायलेली गाणी आणि अर्थातच त्या अनुषंगाने त्यांचा सांगीतिक प्रवास। अर्थात या कार्यक्रमातली सगळी गाणी हिंदीच आहेत। आता गाणी हिंदी असल्यावर निवेदनही हिंदीतच हवं, तो इसलिए आगे का पूरा निवेदन मैं सिर्फ हिंदी भाषा में करने की चेष्टा करूंगा। आता ही हिंदीतली चेष्टा आहे, आपल्या इथल्या मराठी भाषिकांना चेष्टा याचा दुसरा अर्थ माहिती आहे, पण हिंदीत चेष्टा म्हणजे प्रयत्न करणं। तर हा माझा एक प्रयत्न आहे हिंदीत निवेदन करण्याचा। पण या कार्यक्रमाची सुरुवात करण्यापूर्वी आपल्याला या कार्यक्रमाला ज्यांचं अमूल्य मार्गदर्शन लाभलं ते निखिलजी महामुनी इथे आहेत। निखिल महामुनींना आपण वादक, गायक, संगीतकार अशा अनेक भूमिकेतून भेटत आलोय। त्यांना लंडनच्या ट्रिनिटी स्कूल ऑफ म्युझिकनी त्यांच्या पियानो वादनासाठी मेरिट सर्टिफिकेटही दिलंय। आशा भोसले, अनुराधा पडवाल, अनुराधा मराठे, सोनू निगम, रवींद्र साठे कितीतरी नावं आहेत, अशा सगळ्या प्रतिथयश लोकांबरोबर त्यांनी काम केलंय। असे निखिलजी आपल्याला मार्गदर्शक म्हणून लाभलेत हे आपलं भाग्यच आहे। निखिलजींच्या मार्गदर्शनाशिवाय हा कार्यक्रम होणं शक्यच नव्हतं। रेकॉर्डिंग होताना प्रत्येक गाणं सर्वोत्तम कसं होईल याच्याकडे त्यांचं बारकाईने लक्ष असायचं आणि मनासारखं गाणं उतरत नाही तोपर्यंत थांबायचं नाही हा त्यांचा कटाक्ष। त्यामुळे त्यांच्या मार्गदर्शनाखाली झालेला कुठलाही कार्यक्रम हा उत्तमच असणार याविषयी शंकाच नाही। तर मी निखिलजींना विनंती करतो की त्यांनी या कार्यक्रमाविषयी आपलं मनोगत व्यक्त करावं आणि मग त्यानंतर आपण या कार्यक्रमाची सुरुवात करू। तो निखिलजी, स्टेज इज ऑल युअर्स प्लीज। थँक यू सो मच सुधांशुजी फॉर एक्सलंट इंट्रोडक्शन ऑफ माइंड। आणि आज इथे उपस्थित असलेल्या सगळ्या रसिक श्रोत्यांना माझा मनापासून नमस्कार। आणि हटके परिवार आता खूप मोठा होतोय, विस्तारतोय, बहरतोय, त्याची खूप छान छान कारणं आहेत। कारण मुळात हटके विचारापासून सुरुवात झालेली ही कहाणी आहे, ही जर्नी आहे, आणि त्याला असेच हटके विचार असलेल्या कलासप्त मंडळींची जोड मिळतीय। याच्या आधी आपण जवळजवळ 25 हून अधिक कार्यक्रम ऑनलाईन फॉर्म मध्ये सादर केले, त्या प्रत्येक कार्यक्रमामध्ये एक वैशिष्ट्य घेऊन आपण ही सगळी सादरीकरण लोकांसमोर केली आणि त्याला मिळालेला उत्तम प्रतिसाद, त्यातनं घेतलेली आपण प्रेरणा आणि आपल्याशी जोडलेल्या अशा उत्तम उत्तम कलाकारांना मिळालेली संधी आणि त्याच्यातून मिळालेली प्रेरणा, या सगळ्यातून हटके आता एक एक पायरी वर पादाक्रांत करत आता खूप चांगल्या लेवलवर आपण आता आलेलो आहोत। सो आजचा हा कार्यक्रम सुद्धा आपल्या हटके नावाला साजेसा असाच आहे, हटके दो भाई।
आपण प्रत्येक थीम वेगळी करतो तर आजची थीम सुद्धा त्याला अपवाद नाहीये. तर आपल्या परिवारात सामील झालेले दोन अतिशय गुणी उत्तम गायक आणि त्यांचं असलेलं एकमेकांशी असलेलं नातं आणि त्यातून उलगडत जाणारी या कार्यक्रमाच्या माध्यमातून सादर होणारी त्यांची केमिस्ट्री आज आपण अनुभवणार आहोत. या हटके प्लॅटफॉर्मचे सर्वे सर्वा शिरीष कुलकर्णी आणि खंबीरपणे पाठीशी उभ्या असणाऱ्या सुमेधा वहिनी यांच्या अथक परिश्रमातन हा हटके प्लॅटफॉर्म खूप चांगल्या चांगल्या लेवलवर आणि चांगल्या अँगल्सनी आता काम करू लागलाय. आतापर्यंत आपण जी काही ऑनलाईन सादरीकरण केलं तर आता या दिवाळी पहाटपासून आपण प्रत्यक्ष रंगमंचावर थिएटरवर कार्यक्रम सादर करण्याचा आता आपण दर्जेदार आणि दमदार पाऊल ठेवलेलं आहे. सो त्याला मिळालेला प्रतिसाद आणि त्यातून तयार होणारे कलाकार त्यांची कला बहरत असणं हे सगळं याचा भाग होत असताना मला खरंच खूप शिकायलाही मिळतंय आणि या सगळ्याचा आपण एक खूप जवळनं हिस्सा आहोत याचा खूप मोठा मनस्वी आनंदही आहे. थँक्यू. धन्यवाद निखिलजी. आपली परवानगी असेल तर कार्यक्रमाला सुरुवात करूया. बिल्कुल, आज की प्रोग्राम की हम शुरुआत जल्दी ही करने वाले हैं और मुझे आशा है जैसे आप यहाँ सब जो लिसनर्स यहाँ पे अभी ज्वाइन हुए हैं तो उनकी तरह मैं भी सुपर एक्साइटेड हूँ ये प्रोग्राम का सिलसिला आगे देखने के लिए. धन्यवाद. तो शुरू करते हैं हमारा ये हटके ग्रुप प्रस्तुत दो हटके भाई. तो किसी भी कार्य की शुरुआत हमेशा अहम होती है, तो हमारे ये कार्यक्रम का आगाज करते हैं रफी साहब के गाए हुए एक गाने से. ऋषि कपूर पे फिल्माया हुआ यह गाना है. रफी साहब जिन्होंने 3 पीढ़ियों को अपनी आवाज़ दी, उन्होंने पृथ्वीराज कपूर के लिए भी गाया, राज कपूर के लिए भी गाया और फिर ऋषि कपूर की तो वो आवाज़ बन गए. तो यह गाना है कर्ज फिल्म से. इसी फिल्म के संगीत के लिए लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी को उस साल का बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर का अवार्ड भी मिला था. तो इस गाने की शुरुआत, हर गाने की शुरुआत में एक म्यूजिक बजता है, उसे प्रील्यूड म्यूजिक कहते हैं. वो हमेशा उस गाने की पहचान बन जाता है. पहचान इस तरह कि वो म्यूजिक शुरू होता है तो हम लोग गाना भी पहचान लेते हैं. तो इस गाने के प्रील्यूड म्यूजिक में वायलिन का बेहद बढ़िया प्रयोग किया है, जरूर सुनिएगा. तो आपके सामने पेश है पहला गाना, दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने, रविंद्र सिंह भाटिया जी की आवाज में. दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने, दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने. पहले तो मैं शायर था, पहले तो मैं शायर था, आशिक बनाया आपने. दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने, दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने.
आपकी मदहोश नजरें कर रही है शायरी, आपकी मदहोश नजरें कर रही है शायरी। ये गजल मेरी नहीं, ये गजल है आपकी। मैंने तो बस वो लिखा जो कुछ लिखाया आपने। दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने। दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने। कब कहाँ सब खो गई जितनी भी थी परछाइयाँ। उठ गई यारों की महफिल हो गई तन्हाइयाँ। कब कहाँ सब खो गई जितनी भी थी परछाइयाँ। उठ गई यारों की महफिल हो गई तन्हाइयाँ। क्या किया शायद कोई पर्दा गिराया आपने। दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने। दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने। और थोड़ी देर में बस हम जुदा हो जाएंगे। और थोड़ी देर में बस हम जुदा हो जाएंगे। आपको ढूंढूंगा कैसे रास्ते खो जाएंगे। नाम तक भी तो नहीं अपना बताया आपने। दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने। पहले तो मैं शायर था आशिक बनाया आपने। दर्दे दिल दर्दे जिगर दिल में जगाया आपने। बहुत ही बढ़िया रफी साहब के गाने गाना कोई आसान बात नहीं, लेकिन क्या बखूबी निभाया आपने। तो चलिए इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और सुनते हैं अब दूसरे हटके भाई का गाना। अब सुनते हैं मनदीप जी की आवाज। यह गाना है केसरी फिल्म से। जब भी मैं ये गाना सुनता हूं तो मुझे हमेशा याद आती है हितैषी जगदम्बा प्रसाद मिश्र जी की लिखी हुई दो लाइनें।
कुछ साल पहले मैं अपने बुलेट को लेके कारगिल गया था, तो वहां के वॉर मेमोरियल में अमर जवान ज्योति पे लिखा हुआ मुझे ये मिल गया, शहीदों की चिता पर लगेंगे हर बरस मेले, शहीदों की चिता पर लगेंगे हर बरस मेले, वतन पे मरने वालों का यही बाकी निशान होगा। तो बस ऐसे ही देश के लिए मर मिटने वालों को समर्पित है ये गाना, तेरी मिट्टी में मिल जावा। आइए सुनते हैं मनदीप सिंह जी भाटिया की आवाज में। तलवारों पे सर वार दिए, अंगारों में जिस्म जलाया है, तब जाके कहीं हमने सर पे ये केसरी रंग सजाया है। जमी अफसोस नहीं जो तेरे लिए सौ दर्द सहे, महफूज रहे तेरी आन सदा चाहे जान मेरी रहे न रहे। हाँ मेरी जमी महबूब मेरी, मेरी नस नस में तेरा इश्क बहे, फीका न पड़े कभी रंग तेरा जिस्मों से निकल के खून कहे। तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरजू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरजू। से भरे खलियान मेरे जहां झूम के भंगड़ा पा न सका, आबाद रहे वो गांव मेरा जहां लौट के वापस जा न सका। ओ वतनावे मेरे वतनावे, तेरा मेरा प्यार निराला था, कुर्बान हुआ तेरी असमत पे मैं, कितना नसीबों वाला था। तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरजू। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरजू। हस्ती रहे तेरी आंख घड़ी भर नम ना हो, मैं मरता था जिस मुखड़े पे कभी उसका उजाला कम ना हो। ओ माई मेरी क्या फिक्र तुझे, क्यों आंख से दरिया बहता है, तू कहती थी तेरा चांद हूं मैं और चांद हमेशा रहता है। तेरी मिट्टी में मिल जावा, गुल बन के मैं खिल जावा, इतनी सी है दिल की आरजू। तेरी
नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी सी है दिल की आरज़ू। बहुत बढ़िया सुधांशु जी, आई वुड लाइक टू ऐड समथिंग वेरी श्योर गो अहेड प्रॉम टू। ये गाना तो मतलब हर सबके बहुत दिल के करीब है। एक तो इतनी मिट्टी की खुशबू इससे झलकती है, और अपने देश के, अपने वतन के प्रति जो अपना स्नेह है, उसके जो प्यार है और उसका जो समर्पण है, उसका ये बहुत ही अच्छा उदाहरण ये गाना और मंदीप भाई तो मैंने उनके साथ इतनी बार बातें की है उनके बारे में, एक बहुत ही सादगी भरी उनकी आवाज है, और जो एक प्लेबैक वॉइस की जो क्वालिटीज होती है, मैं खुशनसीब हूं कि बहुत सारे अच्छे सिंगर्स के साथ हर वक्त काम करने का मौका मुझे मिलता है, मिल चुका भी है, और आगे भी वो कुछ सपने हैं। तो मंदीप जी में वो एक प्लेबैक वॉइस की सब खूबियां हैं, मतलब जो 3 ऑक्टेव, लोअर ऑक्टेव, मिडिल ऑक्टेव और हाई ऑक्टेव, ये तीनों में बहुत ही कमाल की उनकी आवाज ऐसे तैरते तैरते आगे बढ़ती है, और उसमें एक अच्छा फील है, एक्सप्रेशन है, इमोशन है। तो मंदीप जी इज अ ब्लेस्ड सिंगर, आई कैन डेफिनेटली प्राउडली एंड हैप्पीली मेंशन दिस। सो मंदीप जी की आवाज एक बहुत दिल के करीब आपको लेके जाती है और आपको बांध के रखती है। सो गॉड ब्लेस यू मंदीप भाई, और मेरी ख्वाहिश है और हम सब की ख्वाहिश ऐसी होगी कि आने वाले कुछ दिनों में आपके बहुत बहुत अच्छे गाने हम सबको सुनने के लिए मिलेंगे। थैंक यू सो मच। धन्यवाद निखिल जी, और बहुत ही बढ़िया आपने एनालिसिस किया इस गाने का, और बिल्कुल मंदीप भाई ने तो समा बांध दिया देशभक्ति का। तो चलिए अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और अपने तीसरे गाने की तरफ चलते हैं। तो चलो बात करते हैं कुछ ख्वाबों की, ड्रीम्स की। अगर आप कोई सपना देखते हो, कोई पैशन फॉलो करते हो, तो उसको पाने के लिए कोई ना कोई मार्ग ढूंढ ही लेते हो। जैसे रविंद्र जी ने अपने गाने के पैशन को बरकरार रखा और उसके लिए कोई ना कोई मार्ग ढूंढ ही लिया। उन्होंने ये किस्सा मुझे सुनाया था। कई बार ऐसे होता है कि गाने के रियाज के लिए जो शांति और सुकून चाहिए वो मिलना मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे में रविंद्र जी क्या करते हैं, वो अपनी कार लेके, गाड़ी लेके निकल पड़ते हैं और उसी को अपना स्टूडियो बना लेते हैं। और हाँ, इसमें शिरीष जी भी उनके बराबर के भागीदार है। तो ये दोनों अपनी गाड़ी लेकर निकल जाते हैं, फिर किसी शांत जगह पे उसे पार्क करते हैं और फिर वो बन जाता है चलता फिरता स्टूडियो। कार के डेक पे अपने गाने का ट्रैक लगा लिया और फिर जी भर के गा लिया। बस पैशन है तो और क्या मुश्किल है। तो ऐसे गाने के प्रति पैशन रखने वाले रविंद्र जी की आवाज में सुनते हैं अगला गाना। बस आंख बंद करके सुनिएगा इसे, आपको अपनी अपनी हेमामालिनी नजर आएगी। तो ये गाना है ड्रीम गर्ल, किसी शायर की गजल ड्रीम गर्ल, सुनते हैं रविंद्र जी की आवाज में। होठों पे रंगत है, दिल में मोहब्बत है, प्यार जिसमें औरत है, बस जन्नत ही जन्नत है। किसी शायर की गजल ड्रीम गर्ल, किसी झील का कवल ड्रीम गर्ल, किसी शायर की गजल ड्रीम गर्ल, किसी झील का कवल ड्रीम गर्ल। कभी तो मिलेगी, कहीं तो मिलेगी, आज नहीं तो कल। किसी शायर की गजल ड्रीम गर्ल, किसी झील का कवल ड्रीम गर्ल, कहीं
कहीं तो मिलेगी, कभी तो मिलेगी, आज नहीं तो कल। ड्रीम गर्ल, ड्रीम गर्ल, किसी शायर की गजल। ड्रीम गर्ल, गुलाबों में सिमटी हिजाबों में, लिपटी गुलाबों में सिमटी हिजाबों में, ख्वाबों में आती है भीगी शराबों में, पास रहती है वो पल दो पल। कौन? ड्रीम गर्ल, ड्रीम गर्ल, किसी शायर की गजल। ड्रीम गर्ल, किसी झील का कवल। ड्रीम गर्ल, देखती है वो मैं ढूंढ लूंगा तो, जब देखती है वो मैं ढूंढ लूंगा तो, शबनम घटा चांदनी बन जाती है दोस्तों, रंग रूप लेती है वो बदल। कौन? ड्रीम गर्ल, ड्रीम गर्ल, किसी शायर की गजल। ड्रीम गर्ल, किसी झील का कवल। ड्रीम गर्ल, गम से बिखर जाऊं, जी से गुजर जाऊं, गम से बिखर जाऊं, जी से गुजर जाऊं, क्या तेरी मर्जी है बिन देखे मर जाऊं, कभी पर्दे से बाहर निकल। ए ड्रीम गर्ल, ड्रीम गर्ल, किसी शायर की गजल। ड्रीम गर्ल, किसी झील का कवल। ड्रीम गर्ल, कहीं तो मिलेगी, कभी तो मिलेगी, आज नहीं तो कल। ड्रीम गर्ल, ड्रीम गर्ल, किसी शायर की गजल। ड्रीम गर्ल, किसी झील का कवल। ड्रीम गर्ल, वाह वाह वाह। सुधांशु जी, क्या कितना खूब गाया है अपने रविंद्र भाई जी ने, हम उनको पाजी बोलते हैं बहुत दिल से। थैंक यू निखिल भाई। अरे नहीं नहीं, और किसी ने भी अभी लिखा है कि योर ड्रीम गर्ल इज रियली लकी, सो ये बात बिल्कुल सही है। भाभी जी भी इतनी प्यारी है तो अपना एक अच्छा परिवार जुड़ा हुआ है, और आई नो ये गाना हर बार आप इतनी अच्छी और बहुत खूबी से प्यार से दिल से गाते हैं,
तो वो ड्रीम गर्ल जा भी हो तो उसको आना ही पड़ेगा बाजू में ही ग्रेट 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 सुपर सुपर यस थैंक यू सो मच बहुत सही फरमाया निखिल जी आपने बड़ा मजा आया आपने अपनी ड्रीम गर्ल को याद करते हुए तो चलिए आगे बढ़ाते हैं इस शो को तो हम सबके गाने की शुरुआत गाना सुनने की शुरुआत हुई ऑल इंडिया रेडियो से मधुमालती छाया गीत बेला के फूल इस जैसे प्रोग्राम सुन सुन के ही हम बड़े हो गए तो हम जानते हैं रविंद्र जी से ही उनके संगीत के सफर की शुरुआत कहाँ से हुई उन्होंने संगीत किससे सीखा तो रविंद्र जी बताइए आपकी ये शुरुआत कहाँ से हुई और हम आपने इस संगीत को कैसे बरकरार रखा है शुरुआत तो मुझे पता नहीं लेकिन मेरे मम्मी डैडी जरूर बोलते हैं कि बचपन में जब तू जब बहुत छोटा था और रोता था तो हम रेडियो ऑन कर देते थे और तू चुप कर जाता था रोना बंद कर देता क्या बात है तो शुरुआत का नहीं पता शायद उससे पहले से ही होगा कुछ आई डोंट नो तो उसके बाद सीखा तो कुछ नहीं लेकिन म्यूजिक अच्छा जरूर लगता था मतलब मैं थोड़ा इमोशनली कनेक्ट हो जाता था जैसा भी गाना बज रहा है तो हम चार भाई बहन थे तो हम लोग एक साथ बैठ के ना कुछ टेबल पर रिदम देना गाना जैसे बच्चे खेलते हैं गुनगुनाते हैं बस वैसा हमारा एक हॉबी था तो फिर कॉलेज में आने के बाद थोड़ा सा लगा कि चलो स्टेज पे भी जाते हैं थोड़ा गाते हैं तो इंजीनियरिंग के टाइम पे मैंने सारे इवेंट्स पे गाया वहाँ के लोकल जो इवेंट्स होते थे उस पे गाया फिर फॉर्चुनेटली कोल्हापुर में एक मुझे सर मिल गए संजय गावंडे सर तो काफी उन्होंने एक साल तक मुझे बेसिक्स समझाया थोड़ा बहुत कैसा होता है म्यूजिक तो फिर उसके बाद लंबा गैप पड़ गया फिर यहाँ पर जब हम लोग कनेक्ट हुए शिरीष भाई निखिल भाई के साथ तो फिर वो पैशन वापस से उजागर हो गया तो सुनने और समझने का प्रोसेस चालू था बट थोड़ा सा गुरबाणी सुनने से क्या होता है थोड़ा रिदम थोड़ा सा सुर का पहचान वो थोड़ी सी बेसिक जो छोटी छोटी अंडरस्टैंडिंग है वो आती रहती थी तो ये एक जर्नी है मेरी इस मामले में क्या बट आई लव म्यूजिक क्या you. बात है ऐसे ही इस जर्नी को बेकरार रखिए और जी और एक सवाल है आपसे आपने रफी साहब का भी गाना गाया अभी किशोर दा का भी गाना गाया हाँ जी आपके फेवरेट सिंगर कौन है अभी सब एक से बढ़ के एक है लेकिन जो मैं बचपन से गाता आया हूँ सुनता आया हूँ तो किशोर कुमार जी वॉज ईजी टू सिंग उनके साथ उनके गाने गाने में मेरे को ईजी पड़ता था रफी साहब के गाने कभी टच भी नहीं किए बचपन में तो लेकिन जैसे जैसे ये जर्नी चालू हुई है तो अभी मैं रफी साहब के भी करीब आता हूँ उनके गाने मुझे बहुत अच्छे लगते हैं तो लेकिन फर्स्ट चॉइस हमेशा मेरी किशोर कुमारी रहेंगी बहुत बहुत बढ़िया रविंद्र जी आपसे बात करके अच्छा लगा थैंक यू सो मच सेम हियर तो चलिए आगे बढ़ते हैं इस प्रोग्राम को और चलते हैं अगले गाने की तरफ तो अगला गाना एक टैंडम गाना है टैंडम यानी कि फिल्म में ये गाना दो बार आता है हिंदी फिल्म संगीत में इन गानों की बहुत बड़ी परंपरा रही है दो बार गाना आता है एक बार हैप्पी मूड में होता है एक बार सैड सॉन्ग होता है मिसाल के तौर पे जंगली फिल्म का वो गाना एहसान तेरा होगा मुझ पर रफ़ी और लता मंगेशकर ने गाया था अलग अलग मूड में या तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है या फिर रिमझिम गिरे सावन या शर्मिली फिल्म का गाना खिलते हैं गुल यहाँ कई गाने हैं यह टैंडम गानों की सूची तो इतनी लंबी है कि इस पर एक अलग ही प्रोग्राम हो सकता है शिरीष भाई नोट कर लीजिए तो फिलहाल सुनते हैं ऐसा ही एक टैंडम गाना ईमानदार फिल्म से तो इस फिल्म में यह गाना पहले आता है आशा जी की आवाज में और इस दिल में क्या रखा है तेरा ही प्यार छुपा रखा है तो हमेशा की तरह विलन अपना काम कर जाता है फिर यह प्यार दर्द बन जाता है और बाद में यह गाना आता है सुरेश वाडकर जी की आवाज में और इस दिल में क्या रखा है तेरा ही दर्द छुपा रखा है बस ये प्यार और दर्द इतना ही फर्क है दो गानों में लेकिन मूड पूरा चेंज हो जाता है तो आइए सुनते हैं यही गाना और इस दिल में क्या रखा है तेरा ही दर्द छुपा रखा है मनदीप सिंह भाटिया की दर्द भरी आवाज में और इस दिल में क्या रखा है और इस दिल में क्या रखा है
तेरा ही दर्द छुपा रखा है, तेरा ही दर्द छुपा रखा है। चीर के देखे दिल मेरा तो, चीर के देखे दिल मेरा तो, तेरा ही नाम लिखा रखा है, तेरा ही नाम लिखा रखा है। प्यार के अफसाने सुने थे लोगों से, प्यार क्या होता है ये तूने समझाया। मिला दिल तुझसे तो ख्वाब देखे ऐसे, जुनू जाने कैसा जवां दिल पे छाया। दिल में ऐसा दर्द उठा दिल हो गया दीवाना। निगाहों में मेरी ये सूरत है तेरी, जिंदगी ये मेरी अमानत है तेरी। धड़कते सीने में मोहब्बत है तेरी, मोहब्बत ये तेरी इबादत है मेरी। तेरे सिवा कुछ याद नहीं, बस तू ही तू दिल में, हाँ तू ही तू दिल में। दिल ने यार की पूजा की है, दिल ने यार की पूजा की है। प्यार का नाम खुदा रखा है, प्यार का नाम खुदा रखा है। और इस दिल में क्या रखा है, तेरा ही दर्द छुपा रखा है, तेरा ही दर्द छुपा रखा है। चीर के देखे दिल मेरा तो, तेरा ही नाम लिखा रखा है, तेरा ही नाम लिखा रखा है। वाह मंदीप भाई, क्या बात है। तो चलिए इस दर्द भरे गाने के बाद अब मूड को कुछ लाइट किया जाए। तो आप सुनते हैं एक ऐसा गाना जिसमें बस किशोर कुमार ही किशोर कुमार छाए हुए हैं। आज से 60 साल पहले यह फिल्म आई थी झुमरू। हालांकि इस फिल्म में 8 गाने थे और उसमें से 6 मजरूह साहब ने लिखे थे, लेकिन ये गाना किशोर कुमार ने खुद लिखा था। तो अपने खुद लिखे हुए गाने को म्यूजिक भी किशोर कुमार ने ही दिया, इसे गाया भी किशोर कुमार ने और पर्दे पे किशोरदाई छाए हुए थे। तो सुनते हैं एक ऐसा गाना, सब कुछ किशोर कुमार, मैं हूं झुम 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 झुमरू, और इसे प्रस्तुत कर रहे रविंद्र सिंह जी भाटिया। मैं हूँ झुम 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 झुमरू, पकड़ घुमू बन के घुमरू, मैं ये प्यार का गीत सुनाता चला। मंजिल पे मेरी नजर, मैं दुनिया से बेखबर, बीती बातों पे धूल उड़ाता चला। मैं हूँ झुम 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 झुमरू, पकड़ घुमू बन के घुमरू, मैं ये प्यार का गीत सुनाता चला। मंजिल पे मेरी नजर, मैं दुनिया से बेखबर, बीती बातों पे धूल उड़ाता चला। हो पकड़ो बगायो का बागा, हो पकड़ो बगायो का बागा,
मैं हूँ झुम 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 झुमरू फक्कड़ घूमू बनके घुमरू साथ में हम सफर ना कोई कारवा भोला भाला सीधा सादा लेकिन दिल का हूँ शहजादा है ये मेरी जमी ये मेरा आसमां हो टीड़ियों बगायो का बगा हो टीड़ियों बगायो का बगा हो उल्लई मैं हूँ झुम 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 झुमरू पकड़ घूमू बनके घुमरू प्यार सीने में है हर किसी के लिए मुझको प्यारा हर इंसान दिलवालों पे हूँ कुर्बान जिंदगी है मेरी जिंदगी के लिए उड़े डे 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 उड़े डे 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 उड़े डे डे मैं हूँ झुम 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 झुमरू फक्कड़ घूमू बनके घुमरू मैं ये प्यार का गीत सुनाता चला मंजिल पे मेरी नजर मैं दुनिया से बेखबर बीती बातों पे धूल उड़ाता चला हेडली हेडली ओ योडली योडली ओ हेडली हेडली ए हेडली हेडली ओ हेडली हेडली ओ यो योडली योडली ओ क्या बात है रविंद्र जी, यॉडलिंग और हमिंग पूरे गाने पे आप छा गए। बहुत मुश्किल है ये करना, बड़ा मजा आ गया। तो चलिए 60 साल पहले आए हुए इस गाने के बाद अब सीधा चलते हैं एक मॉडर्न गाने की तरफ। हाल ही में एक फिल्म रिलीज हुई थी ब्रह्मास्त्र। अब तो फिल्म तो इसी साल आई थी, फिल्म में हीरो हीरोइन भी आधुनिक थे लेकिन इसमें कुछ पुराने अस्त्र शस्त्र भी शामिल थे, आपने देखा होगा इसे। लेकिन इसके गाने बिल्कुल मॉडर्न थे। आजकल क्या होता है, ये मॉडर्न गाने की एक खासियत होती है कि इसमें इंग्लिश वर्ड्स का इस्तेमाल होने शुरू होता है। पहले गाने में उर्दू अल्फाज होते थे, बाद में शैलेंद्र गुलजार जैसे हस्तियों ने हिंदी को प्रतिष्ठा दी, अब गाना लिखने के लिए इंग्लिश आना जरूरी है। तो सुनते हैं ऐसा ही एक मॉडर्न गाना ब्रह्मास्त्र फिल्म से। अरिजीत का गाया एक खूबसूरत गाना केसरिया तेरा इश्क है पिया, आपके सामने पेश कर रहे हैं मनदीप जी, आइए सुनते हैं। मुझको इतना बताए कोई कैसे तुझसे दिल ना लगाए कोई, रब्बा ने तुझको बनाने में कर दी है हुस्न की काली तिजोरियां, काजल की स्याही से लिखी है तूने जाने कितनों की लव स्टोरियां, केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में रैन सारी तेरी खैर मनाऊं, केसरिया तेरा इश्क है पिया, रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं, दिन बीते सारा तेरी फिक्र में रैन सारी तेरी खैर मनाऊं।
पतझड़ के मौसम में भी रंगी चनारों जैसी झनके सन्नाटों में तू वीणा के तारों जैसी सदियों से भी लंबी है मन की अमावस्या है और तू फूल झड़ियों वाले त्योहारों जैसी चंदा भी दीवाना है तेरा जलती है तुझसे सारी चकोरियां काजल की सियाही से लिखी है तूने जाने कितनों की लव स्टोरियां केसरिया तेरा इश्क है पिया रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं दिन बीते सारा तेरी फिक्र में रहन सारी तेरी खैर मनाऊं केसरिया तेरा इश्क है पिया रंग जाऊं जो मैं हाथ लगाऊं दिन बीते सारा तेरी फिक्र में रहन सारी तेरी क्या बात है मनदीप जी इस मस्ती भरे गाने को क्या खूब पेश किया आपने तो चलिए आगे बढ़ते हैं मनदीप जी ने अपने बचपन की कुछ यादें हमारे साथ शेयर की थी उनके दादाजी रफ़ी साहब के बहुत बड़े फैन थे तो छोटा मनदीप दादाजी के साथ हमेशा रफ़ी साहब के गाने सुनता था धीरे धीरे संगीत के प्रति उनकी रुचि बढ़ गई फिर अपने बड़े भाई रविंद्र जी को सुनकर वो भी गाने लगे लेकिन मनदीप जी ने अपने आप को सिर्फ गाने तक सीमित नहीं रखा बल्कि इसके तकनीकी पहलू जैसे रिकॉर्डिंग हो मिक्सिंग हो इसमें भी उन्होंने महारत हासिल की तो आगे जाके एक खास बात उन्होंने अपने शादी में खुद ही गाना गाया और वो भी बैंड बाजा बारात फिल्म के पूरे टीम के सामने तो आइए सुनते हैं उन्हीं से ये क्या वाकया था तो मनदीप जी हमें बताइए आपके शादी के बारे में और हमने आपने कैसे पूरे टीम के सामने गाना गाया क्या हुआ था बताइए हमें यस वी कैन ओके थैंक यू सो मच सुधांशु जी फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू थैंक एवरीवन हु ऑल हैव जॉइंड अस टुडे एंड इसके बाद मैं आपको बताना चाहूंगा जिस इंसिडेंट के बारे में आप बोल रहे हैं ये कुछ इस तरह से हुआ था कि बैंड बाजा बारात फिल्म आई वुड लाइक टू कीप इट अ लिटिल शॉर्ट बैंड बाजा बारात फिल्म रिलीज पर थी इट वॉज nearing up the release and the Yashraj studio they had launched a contest that they would get a couple married sponsor their wedding by Yashraj studios and the contest was about to held in Mumbai so I participated in that along with my fiance because I was already engaged so we participated and there were around 40,000 entries out of which we won the contest और हमारी शादी उनके तरफ से स्पॉन्सर्ड थी क्या बात है और मुंबई में उन्होंने ताज लैंड्स एंड में रिसेप्शन का अरेंजमेंट किया था इवन द वेडिंग सेरेमनी गुरुद्वारा में जो प्रोग्राम था सो दे हैड अरेंज्ड फॉर ऑल द स्टफ तो रात में रिसेप्शन के समय समवन फ्रॉम माय फैमिली आई डोंट नो हु समबडी टोल्ड द क्रू आई थिंक समवन टोल्ड रणवीर सिंह एंड अनुष्का शर्मा वर ऑल्सो देयर present there all the time for 2 days with us during our wedding so someone told him ki Mandeep also sings he is fond of singing so he asked me to sing on the stage for my wife so at that time I sang a song badhiya yaad hai aapko kaun sa gana gaya tha ha, I think I was isme bhul gaye nahi I think I was asked particularly to sing teri diwani by kailash kher kya baat hai So I sang a few lines of that song. सही है ये तो एक lifetime experience जैसा है yes yes बिल्कुल अच्छी यादें हैं ये definitely धन्यवाद हमसे share करने के लिए thank you so much सुधांशु जी thank you तो चलिए अपने program को आगे बढ़ाते हैं सुनते हैं अगला गाना तो इस गाने का एक वाकया है जो मैं आपको बताना चाहूंगा तो वह यूं था आराधना फिल्म के बाद जब ये फिल्म रिलीज हुई उसके सारे गाने हिट हुए तो किशोर कुमार टॉप पे पहुंच गए थे उन्होंने रफ़ी साहब को पीछे छोड़ दिया था तो
तो ऐसे में किसी ने ये अफवाह भी फैला दी कि रफी साहब की आवाज खराब हो गई है। तो रफी साहब इस बात से थोड़ा चिंतित हो गए, लेकिन मदन मोहन साहब ने उनको समझाया कि आपकी आवाज को कुछ नहीं हुआ, बिल्कुल ठीक है। और उन्होंने ये भी कहा, मैं तुमसे ऐसा गाना गवाऊंगा कि तुम फिर टॉप पे आओगे। और फिर जन्म हुआ इस गाने का, तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहां मिल गया। इस गाने के ऑर्केस्ट्रेशन भी खास थी। ये गाना पहले सोलो ही रिकॉर्ड हुआ था, लेकिन इस गाने की फिल्म की हीरोइन थी प्रिया राजवंश, उसको ये गाना इतना पसंद आ गया कि उन्होंने जिद पकड़ ली कि इसमें उनको भी पार्टिसिपेट करना है, उन पर भी फिल्म आई जाए। अब तो फिल्म डायरेक्टर थे चेतन आनंद, तो वो तो प्रिया राजवंश की बात को टाल नहीं सकते थे। तो फिर जैसे तैसे उन्होंने मदन मोहन को मनाया, फिर मदन भैया के कहने पे लता जी ने भी दो लाइनें गा दी। तो अगर ये अब गाने का पिक्चराइजेशन देखोगे तो ये पूरा गाना एक टैक्सी में फिल्माया गया है और लता जी की दो लाइनें बीच पे है बस। तो ऐसे ही ये गाना हुआ, सोलो गाने का ड्यूएट बन गया। फिर भी गाना इतना बढ़िया है, ये सुपर हिट हो गया। तो आइए सुनते हैं यही यादगार गाना, तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहां मिल गया। आपके सामने पेश कर रहे हैं रविंद्र सिंह जी। तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहां भटके हुए राही को कारवां मिल गया। तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहां जानो तुम क्या हो, एक सूरी
मिल गया के जहां गाने के लिए ठहराव की जरूरत है और वॉइस के पूरे रेंज की, और आपने दोनों को बहुत अच्छी तरह से पेश किया, बहुत बढ़िया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, गानों का सिलसिला यही चालू रखते हैं। तो एक फिल्म की बात करते हैं। हमारे कॉलेज के जमाने में एक फिल्म आई थी आशिकी। ऐसे बोला जाता था कि इस फिल्म का पहले म्यूजिक एल्बम रिलीज हुआ और फिर वो गानों को लेके फिल्म बनाई गई। कुछ साल पहले इसका सीक्वल आया आशिकी 2। हालांकि ये सीक्वल नहीं था, दोनों की स्टोरी लाइन अलग थी। तो ये आशिकी 2 की स्टोरी लाइन थी एक स्ट्रगलिंग सिंगर पे आधारित। तो लाजमी है कि इस फिल्म के सभी गाने बेहतरीन थे। तो आइए सुनते हैं इसी आशिकी 2 का एक गाना, अरिजीत सिंह का गाया हुआ। इस गाने के लिए उनको फिल्म फेयर का बेस्ट सिंगर का अवार्ड भी मिला था। तो यह है अपने प्रोग्राम का दूसरा अवार्ड विनिंग गाना। सुनते हैं यह गाना तुम ही हो, मनदीप जी की मीठी आवाज में। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा। क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी
मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो। रिश्ता है कैसा, एक पल दूर गवारा नहीं। तेरे लिए हर रोज है जीते, तुझको दिया मेरा वक्त सभी। कोई लम्हा मेरा ना हो तेरे बिना, हर सांस पे नाम तेरा। क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो। को जो यूं दे दिया है तेरी वफा ने मुझको संभाला, सारे गमों को दिल से निकाला। तेरे साथ मेरा है नसीब जुड़ा, तुझे पाके अधूरा न रहा। क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो। क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो। चैन भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो। वाह क्या बात है मंदीप भाई, वेरी स्वीट सोलफुल सिंगिंग, मजा आ गया। तो इस मीठे गाने के बाद सुनते हैं एक देशभक्ति भरा गाना। कुछ साल पहले एक मूवी आई थी, वॉर मूवी थी, बॉर्डर। पाकिस्तान के साथ अपने हुए जंग के बैकड्रॉप पे बनी फिल्म बहुत ही ज्यादा हिट हुई। अब ये वॉर मूवी तो थी, लेकिन थी तो हिंदी फिल्म। अब हिंदी फिल्म है तो गाने तो होंगे ही। तो इस फिल्म में भी एक बहुत मीठा गाना था जिसे सोनू निगम और रूप कुमार राठौर ने बखूबी गाया था। गाने के बोल थे, संदे से आते हैं हमें तड़पाते हैं। बॉर्डर पे अपनी जान लगाने वाले सारे वीरों को समर्पित है ये गाना। तो सुनते हैं, संदे से आते हैं हमें तड़पाते हैं। आपके सामने पेश कर रहे हैं ये गाना रविंद्र सिंह जी भाटिया। संदे से आते हैं हमें तड़पाते हैं, जो चिट्ठी आती है वो पूछे जाती है कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, कि तुम बिन ये घर सूना सूना है। संदे से आते हैं हमें तड़पाते हैं, जो चिट्ठी आती है वो पूछे जाती है
के घर कब आओगे, के घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, के तुम बिन ये घर सूना सूना है। किसी दिलवाली ने, किसी मतवाली ने हमें खत लिखा है कि हमसे पूछा है। किसी की सांसों ने, किसी की धड़कन ने, किसी की चूड़ी ने, किसी के कंगन ने, किसी के कजरे ने, किसी के गजरे ने, महकती सुबहों ने, मचलती शामों ने, अकेली रातों ने, अधूरी बातों ने, तरसती बाहों ने, और पूछा है तरसी निगाहों ने, के घर कब आओगे, के घर कब आओगे, लिखो कब आओगे, के तुम बिन ये घर सूना सूना है। गुजरने वाली हवा बता, मेरा इतना काम करेगी क्या, मेरे गांव जा, मेरे दोस्तों को सलाम दे, मेरे गांव में है जो वो गली जहां रहती है मेरी दिलरुबा, उसे मेरे प्यार का जाम दे, उसे मेरे प्यार का जाम दे, वहीं थोड़ी दूर है घर मेरा, मेरे घर में है मेरी बूढ़ी माँ, मेरी माँ के पैरों को छू के तू उसे उसके बेटे का नाम दे। ए गुजरने वाली हवा बता, मेरे दोस्तों मेरी दिलरुबा, मेरी माँ को मेरा पयाम दे, उन्हें जाके तू ये पयाम दे। मैं वापस आऊंगा, मैं वापस आऊंगा, फिर अपने गांव में उसी की छांव में, के माँ के आंचल से, गांव के पीपल से, किसी के काजल से, किया जो वादा था वो निभाऊंगा। मैं एक दिन आऊंगा, मैं एक दिन आऊंगा, मैं एक दिन आऊंगा, मैं एक दिन आऊंगा। क्या बात है, क्या कहूँ इस गाने के बाद, बस इतना ही कहूंगा, जय हिंद। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अपना गानों का सिलसिला जारी रखते हैं, अगले पायदान पे सुनते हैं और एक अवार्ड विनिंग गाना,
फिल्म थी जब वी मेट, इम्तियाज अली की पेशकश थी ये। ये फिल्म के म्यूजिक के लिए संगीतकार प्रीतम दा को कई अवार्ड मिले। इस फिल्म में जो लव स्टोरी थी गीत और आदित्य की, वो लोगों को काफी पसंद आई। तो इसी फिल्म का एक गाना सुनते हैं जिसे गाया था मोहित चौहान जी ने और लिखा था इरशाद कामिल ने। बड़े ही प्यारे बोल थे, तुमसे ही दिन है सुरमई शाम आती है, तुमसे ही तुमसे ही। और यह गाना आपके सामने पेश कर रहे हैं मंदीप जी अपनी मीठी आवाज में। तो आइए सुनते हैं ये गाना। मंजिलें मिल जाती हैं तुमसे ही।
तेरा ना होना जाने क्यों होना ही है। क्या बात है मंदीप जी, सही मायने में आप गले से नहीं दिल से गाते हैं। तो चलिए अपना गानों का सफर आगे बढ़ाते हैं और सुनते हैं ऋषि कपूर पे फिल्माया हुआ और एक गाना, ओ हंसनी मेरी हंसनी कहाँ उड़ चली। इस गाने का एक खास वाकया है जो मैं आपको जरूर बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं ये बताना चाहूंगा कि ये रविंद्र जी का सबसे फेवरेट गाना है। हर प्रोग्राम में, फैमिली फंक्शन में जब भी उनको ये गाने की फरमाइश आती है तो वो इसे जरूर पूरा करते हैं। तो मैं रविंद्र जी से ये जानना चाहूंगा कि आपका फेवरेट गाना आप इस बार किसे डेडिकेट करना चाह रहे हैं, तो बताइए रविंद्र जी। ऑब्वियसली मेरी वाइफ को डेडिकेट करना चाहूंगा क्योंकि वो गाना इतना दिल से है और काफी मुझे अच्छा लगता है गाना ये, तो इसलिए मैं हर प्रोग्राम में या जहां भी मुझे लगता है कि ये इवेंट के लिए सूटेबल है तो सर्टेनली आई गो फॉर इट। बिल्कुल, बहुत बहुत ही बढ़िया गाना है। yes. आइए सुनते हैं। थैंक यू। तो इस गाने की खास बात यह थी कि किशोर दा ने पहली बार ऋषि कपूर के लिए आवाज दी थी। तो हुआ यूं था कि ऋषि कपूर की पहली फिल्म हम सबको पता है बॉबी, वो हिट होने के बाद शैलेंद्र सिंह ऋषि कपूर की आवाज बन गए। अब शैलेंद्र सिंह रहे लक्ष्मीकांत प्यारेलाल एलपी के फाइंड, और ये जो फिल्म थी इसके संगीतकार थे आरडी। हालांकि इस फिल्म में दो गाने शैलेंद्र सिंह ने गाए थे, लेकिन ये पर्टिकुलर गाने की धुन बनाने के बाद संगीतकार आरडी बर्मन को लगा कि नहीं, इसे किशोर दा से ही गवाना है। तो काफी बहस हुई, उसके बाद आखिर में आरडी बर्मन सफल हो गए और यह गाना किशोर से ही गवाया गया। ये गाना काफी हिट हुआ और इस फिल्म के बाकी गाने तो कुछ खास चले नहीं, ना ही फिल्म कुछ खास चली, बट ये गाना बहुत ही ज्यादा हिट हुआ और इसके बाद किशोर दा ही ऋषि कपूर की आवाज बन गए और बेचारे शैलेंद्र सिंह पीछे रह गए। तो सुनते हैं वो गाना जिसके लिए किशोर दा ने पहली बार ऋषि कपूर को अपनी आवाज दी, ओ हंसनी मेरी हंसनी। और हाँ, रविंद्र सिंह जी का ये फेवरेट गाना है तो उन्हीं की आवाज में हम ये सुनेंगे। तो आपके सामने पेश है ये गाना, पेश कर रहे हैं रविंद्र सिंह जी पाटिया। आइए। मेरी हंसनी कहाँ उड़ चली, मेरे अरमानों के पंख लगा के कहाँ उड़ चली। ओ हंसनी मेरी हंसनी कहाँ उड़ चली, मेरे अरमानों के पंख लगा के कहाँ उड़ चली। आजा मेरी सांसों में महक रहा रे तेरा गजरा, आजा मेरी रातों में लहक रहा रे तेरा गजरा, ओ आजा मेरी सांसों में महक रहा रे तेरा गजरा, आजा मेरी रातों में लहक रहा रे तेरा गजरा। ओ हंसनी मेरी हंसनी कहाँ उड़ चली,
मेरे अरमानों के पंख लगा के कहाँ उड़ चली। देर से लहरों में कमल संभाले हुए मन का जीवन काल में भटक रहा रे तेरा हंसा। ओ देर से लहरों में कमल संभाले हुए मन का ओ जीवन काल में भटक रहा रे तेरा हंसा। ओ मेरी हंसनी कहाँ उड़ चली मेरे अरमानों के पंख लगा के कहाँ उड़ चली। क्या बात है रविंद्र भाई, मजा आ गया इस गाने के साथ। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक सुनते हैं अलग जॉनर का गाना। हमने ये फिल्म सॉन्ग बहुत सारे सुने, अब सुनते हैं एक ऐसा गाना जो जगजीत सिंह ने गाया था। जगजीत सिंह जो गजल साम्राज्य के अहम फनकार है, हम में से बहुत लोगों की गजल सुनने की शुरुआत या तो उनसे होती है या पंकज उदास से होती है। फिर हम में से कुछ ही लोग जो है जो मेहंदी हसन सुनने के मुकाम तक पहुंच जाते हैं, वो बात फिर से ही। आज हम सुनते हैं जगजीत सिंह की गाई एक नज्म। हाँ ये नज्म है, गजल नहीं है। हालांकि ये नज्म एक फिल्म के लिए बनाई गई थी। अगर आप YouTube पे जाके देखोगे तो आप इसका वीडियो भी देख पाओगे और अगर देखोगे तो आपको भी पता चल जाएगा कि ये फिल्म तो कुछ खास चली नहीं। लेकिन जब ये नज्म जगजीत सिंह के एल्बम में आई तो काफी लोकप्रिय हुई। ये नज्म है जिसे लिखा है सुदर्शन फकीर जी ने। अब यह फकीर उनका तखल्लुस है, तखल्लुस यानी कि शायर जो अपने लिए नाम लेता है। यह आया है फक्र ये शब्द से, जो फक्र के काबिल है वो फकीर है, जिसे नाज किया जाए वो फकीर है। सही मायने में सुदर्शन फकीर जी का कलाम फक्र के काबिल है। उनके कलाम की बात करें तो एक अलग प्रोग्राम बन सकता है, इतने गाने हैं उनके। लेकिन आज जो आपके सामने आ रही है नज्म वो है ये दौलत भी ले लो ये शहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। और आपके सामने पेश कर रहे हैं रविंद्र जी, तो आइए सुनते हैं ये नज्म। ये दौलत भी ले लो ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। ये दौलत भी ले लो ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। Thank you.
मोहल्ले की सबसे पुरानी निशानी, वो बुढ़िया जिसे बच्चे कहते थे नानी, वो नानी की बातों में परियों का डेरा, वो चेहरे की झुरियों में सदियों का फेरा, बुलाए नहीं भूल सकता है कोई, वो छोटी सी रातें वो लंबी कहानी, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। कड़ी धूप में अपने घर से निकलना, वो चिड़िया वो बुलबुल वो तितली पकड़ना, वो गुड़िया की शादी पे लड़ना झगड़ना, वो झूलों से गिरना वो गिर के संभलना, वो पीतल के छल्लों के प्यारे से तोहफे, वो टूटी हुई चूड़ियों की निशानी, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। जाना घरों दे बनाना, बना के मिटाना, वो मासूम चाहत की तस्वीर अपनी, वो ख्वाबों ख्यालों की जागीर अपनी, न दुनिया का गम था न रिश्तों का बंधन, बड़ी खूबसूरत थी वो जिंदगानी, ये दौलत भी ले लो ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी, मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी, वो कागज की कश्ती वो बारिश का पानी। क्या बात है रविंद्र जी, दिल को छू गए। सही मायने में ये नज़्म बहुत अच्छी तरह से पेश की आपने। थैंक यू। ये ऐसा हुआ कि शिरीष भाई और ये हम लोग इस गजल के बारे में, मेरी फेवरेट थी, गुनगुनाता था किसी प्रोग्रामों में भी, पर शिरीष भाई ने कहा कि इस प्रोग्राम में हम वो गजल जरूर लेंगे। तो एक्चुअली दिस गजल इज रियली डेडिकेटेड टू शिरीष भाई, और फ्रेंकली स्पीकिंग जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा था या गजल पूरी हुई तो लिटरली मैंने शिरीष भाई को कभी रोते हुए नहीं देखा। सही बात है। तो I also got touched कि इतना इमोशनली उन्होंने आके मुझे हक किया, और देखिए ऐसा इंसिडेंस है कि उनकी आई डेडिकेट दिस गजल टू हिम, और आज चूंकि मेरी नानी जी की भी बरसी है तो आई एम रियली टच्ड। बिल्कुल, बहुत बहुत ही बढ़िया। तो चलिए
प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। तो देखते देखते हम अपने आखिरी पड़ाव तक आ गए हैं। तो अमीन सयानी जी को याद करते हुए मैं ये कहना चाहूँगा कि हम अपने आखिरी पायदान पे पहुँच गए हैं और आपके सामने अभी पेश है इस प्रोग्राम का सरताज गीत। अब तक हमने दो हटके भाइयों को अलग अलग सुना, लीजिए आप सुनते हैं एक दूसरे का साथ देते हुए एक ड्यूएट सॉन्ग में। तो ये गाना है शोले फिल्म से, गाना तो आप समझ ही गए होंगे, किशोर और मन्ना दा का गाया हुआ गाना, पर्दे पे धर्मेंद्र और अमिताभ, और हाँ उनका वो मोटरसाइकिल वही साइड कार के साथ। वैसे ये गाना भी टैंडम गाना था, मैंने टैंडम गानों के बारे में आपको बताया था। तो फिल्म के आखिर में जब अमिताभ को गोली लगती है तो किशोरदा की आवाज़ में इसका दुखी वर्जन है, लेकिन इतनी बेहतरीन महफिल जमी हुई है तो दुख का कोई सवाल ही नहीं। तो सुनते हैं हैप्पी वाला वर्जन, और आपके सामने पेश कर रहे हैप्पी सिंह और हैप्पी सिंह, यानी कि रविंद्र जी और मनदीप भाई। और गाना तो आप समझ ही गए होंगे, ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। आपके सामने दोनों हटके भाई एक साथ, तो सुनते हैं ये गाना। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। अरे मेरी जीत तेरी जीत, तेरी हार मेरी हार, सुन मेरे यार, तेरा गम मेरा गम, मेरी जान तेरी जान, ऐसा अपना प्यार जान पे भी खेलेंगे, तेरे लिए ले लेंगे, जान पे भी खेलेंगे, तेरे लिए ले लेंगे सबसे दुश्मनी। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। साथ है
मरना जीना साथ है, खाना पीना साथ है, मरना जीना साथ है सारी जिंदगी। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे दम मगर तेरा साथ ना छोड़ेंगे। क्या बात है दोनों हटके भाई, अब ऐसे लग रहा है कि दो चार गाने और होते तो और मजा आता, लेकिन क्या करें अपने गीतों का सिलसिला तो यही खत्म होता है। लेकिन जाइएगा नहीं, महफिल अभी खत्म नहीं हुई है। हम आप लोगों से जरूर जानना चाहेंगे कि आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा, आपके सुझाव क्या है, फीडबैक क्या है। तो मैं सुमेधा जी से अनुरोध करता हूं कि आप इस कार्यक्रम को आगे बढ़ाइए। धन्यवाद। धन्यवाद सुधांशु, दिस हैज बीन एब्सोल्युटली फैंटास्टिक प्रोग्राम। आई मीन द सिलेक्शन ऑफ सॉन्ग्स एंड द परफॉर्मेंस बाय दीज टू ब्रदर्स, रियली ग्रेट। थैंक यू सो मच रविंद्र जी एंड मंदी, एंड सुधांशु यू हैव प्लेड अ ग्रेट रोल ऑफ एक्चुअली काइंड ऑफ ड्राइविंग थ्रू इट एंड एक्चुअली मेकिंग अ फुल स्टोरी ऑफ अवर लाइफ एंड एंडिंग विद अ ब्यूटिफुल सॉन्ग ऑफ दोस्ती। थैंक यू सो मच। I mean, now I understand why you were saying that you love ghazals. You actually explained it. Your ears are really made for listening to good music. And that's why you could correlate what is the story behind each and every song and actually articulate that in a very well manner. And I'm pretty sure that our audience would have enjoyed today's program. They would be ready to share what they feel about it. So, कैसे करें रविंद्र जी, मंदीप जी बोलना चाहोगे या हम लोग ऑडियंस से पहले पूछे क्या क्या लगता है? मैं थोड़ा बताना चाहूंगा मंदीप के बारे में। तो मैं ज्यादा एक्साइटेड था क्योंकि मंदीप और मेरा ऐसा बॉन्डिंग था ना कि वो मेरा ब्रदर है, मौसी का लड़का है। तो उसके बावजूद हम लोग जब फैमिली मीट होती थी हमारे बीच में कोई और डिस्कशन नहीं होती थी, म्यूजिक की होती थी। तो कभी इकट्ठे बैठे तो कुछ महफिल भी जमा लेते थे घर वालों के लिए। तो मैं काफी एक्साइटेड था कि मंदीप के साथ स्टूडियो में रिकॉर्डिंग, और थॉट आया तो मैंने कहा नहीं कुछ भी हो जाए ये करेंगे हम लोग। तो और मंदीप का इतना है कि कैमरा का इसको फेस करने में इतनी शर्म आती है, इतना शाय नहीं काय के लिए वीडियो लेना, मुझे कैमरे पे नहीं जाना, मैं सिर्फ गा दूंगा। अरे मैं बोला नहीं करना है, पूरा करना है। तो काफी एक अच्छा एक्सपीरियंस रहा मंदीप के साथ गाने का। और I mean, I'm sure that today's program would have given a hints to many people to actually make programs on these lines. Though, bhai aake aisa itna achha karyakram de sakte hai. Actually. Kyun na husband wife rahenge, two sisters rahenge. We would love to do that. Yes. Yeah. Mandip ji, aapko kuch bolna hai? How was your experience about this whole journey? I think your voice is not audible. Mandip ji, aapki awaaz nahi aa rahi hai. मैं सबसे पहले सुधांशु जी को थैंक यू बोलना चाहता हूँ। ही मेड दिस प्रोग्राम इक्वली इंटरेस्टिंग एंड एंटरटेनिंग। यस, वेरी ट्रू। वी वर 25% ऑफ इट एंड यू वर 75% ऑफ इट। ग्रेट, यू केप्ट द ऑडियंस इंटैक्ट, यू हेल्ड देम, सो ऑल द क्रेडिट गोज टू यू फॉर दैट। थैंक यू, एब्सोल्युटली। एंड रिगार्डिंग माई एक्सपीरियंस, मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था, अपने घर से बाहर निकल के पहली बार मैं रिकॉर्डिंग स्टूडियो में मैंने रिकॉर्ड किया। तो दैट वॉज द बेस्ट पार्ट, जो इट वॉज अ ग्रेट लर्निंग एक्सपीरियंस फॉर मी अंडर द गाइडेंस ऑफ निखिल जी एंड शिरीष जी वॉज देयर। सो दे इनिशिएटेड इट, दे कॉल्ड मी एंड दे सेड कि आप आइए हम लोग रिकॉर्ड करेंगे कुछ। तो आई वेंट टू पुणे एंड वी रिकॉर्डेड दीज सॉन्ग्स। इट वॉज अ वंडरफुल एक्सपीरियंस फॉर मी, इट वॉज अ फर्स्ट टाइम एंड डेफिनेटली विल कंटिन्यू डूइंग इट। Absolutely. I remember the kind of efforts these two brothers have taken.
in actually setting up, revising it continuously, from writing the song in a handwritten manner to actually doing all the kinds of rehearsals, and then Nikhil ji aur Shirish ji ka sab sunte hue pura record karna. So really great efforts put up by you both brothers. Thank you so much. Thank you. I want to add something. Yeah. I should not be saying this. I don't know whether I should be saying this. I had a really bad throat right before the recording started, a day before. But and I did not want to go ahead with it. But Shirish ji and apna Nikhil ji, they pushed me through, and they kept on encouraging me ki nahi achha ho raha hai, aap gaiye bas. Jaisa kar rahe hain bahut badhiya ho raha hai, aap kariye. So is tarah se bas ho gaya, and it's ye sab aapke samne hai, already aapne sun liya hai. So next time hum log hope karte hain ki aur acha ho. बैड थ्रोट में इतना अच्छा गाते हैं तो फिर थ्रोट अच्छा होगा, तो फिर यहाँ से बॉम्बे नजदीक है, वहां जाना पड़ेगा. नहीं नहीं, बट निखिल जी रियली पुश्ड मी थ्रू. वो मुझे बोलते रहे कि नहीं अच्छा हो रहा है. इनफैक्ट मैं बार बार उनको बोल रहा था कि निखिल जी मुझसे गाने नहीं हो रहा है, बट उन्होंने बहुत एनकरेज किया, एंड उन्होंने बोला आप कुछ मत बोलिए, बस हम सुन रहे हैं, आप अच्छा गा रहे हो, यू जस्ट कीप गोइंग. ऑल क्रेडिट टू निखिल जी. अभी कमेंट आया है कि दो हटके भाई पार्ट टू होना चाहिए, तो बिल्कुल, अगर आपका खराब है और ऐसे गाते हो तो पार्ट टू देखते हैं फिर जरूर. होपफुली या. सो एनीबडी फ्रॉम ऑडियंस, रविंद्र जी आपके कुछ फैमिली मेंबर्स दिख रहे हैं मुझे, फ्रेंड्स दिख रहे हैं, मेरी मेरी मम्मी, अगर के मेंबर्स आल्सो, सो एनीवन वुड लाइक टू शेयर द फीडबैक, प्लीज मोस्ट वेलकम, स्विच ऑन योर वीडियो. And do share, how did you find this program? Anything about song selection, performances, about our anchor, anything. मेरी मदर अगर हैं तो मैं चाहूंगा कि वो कुछ बोलें. मम्मी जी, शायद मम्मी जी, are you there? Your daughter is also there. हाँ, हरजोत. हेलो अर्जोत, मैं लेता हूँ उसको, बात करते हैं तब तक. अमित गुप्ता मेरे एक फ्रेंड है, वो अगर हैं तो आई वुड लाइक टू टेक हिज व्यूज. हाय रविंदर, दिस इज अमित हियर. हाय रविंदर, दिस इज अमित हियर. या अमित, हाय. एम आई ऑडिबल? या या यस यू आर. आज के प्रोग्राम के साथ तो वैसे ही आशिकी हो गए. अरे क्या बात है. आजकल के डिजिटल वर्ल्ड में सब लोग दिमाग ही चलाते हैं, पर आज के प्रोग्राम में इतने सारे इमोशंस, इतने सारे रस, तो कहीं ना कहीं ये एहसास तो हुआ कि दिल तो है. अरे क्या बात है. दिल तो पागल है. अमित जी आपका वीडियो स्टार्ट करेंगे तो हम आपको देख पाएंगे. मैं थोड़ा सा उस पोजीशन में नहीं हूँ, इसलिए मैंने स्टार्ट नहीं किया. नो इश्यूज. बट वाकई में इतने सारे रस, इतने सारे इमोशंस, इतने थोड़े से समय में, और उसके बीच में सुधांशु जी की आवाज ब्रिज बनाती हुई सब चीजों के बीच में, बहुत ही मजा आया. बहुत ही मजा आया, जिसे कहते हैं कि दिल खुश हो गया. चलो थैंक यू सो मच अमित. इसके अलावा रविंदर और मैं दोस्त हैं, करीब 30 साल से हम लोग साथ साथ हैं, और मैं इसकी मेहनत, इसकी लगन 30 साल से देखता हुआ आ रहा हूँ, एंड द वे टुडे वी सी हिम टुडे, इट्स रियली वेरी वेरी गुड. थैंक यू. सो थैंक्स टू द होल टीम. इट वॉज रियली अ प्लेजरफुल इवनिंग फॉर मी. रियली एंजॉय. थैंक यू. Thank you for joining, Amit. Thank you. Hi, this is Manjari here. Hi, Manjari. Namaste, Manjari. Namaste, namaste. एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, और बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ यू. वेरी नाइस प्रोग्राम, वेरी वेल कोऑर्डिनेटेड. और आप भाई तो छा गए थे, मनदीप जी और रविंद्र जी. एक्सीलेंट, आई मीन रियली कमेंडेबल एफर्ट्स बाय ऑल ऑफ यू. Yes. और अगर मैं गुजारिश करूं तो मे बी मनदीप जी आपसे अरिजीत सिंह सुनना चाहेंगे अगले प्रोग्राम में, और ज्यादा परफॉर्मेंसेस. वेरी वेरी रियली थॉरली एंजॉयड द प्रोग्राम. थैंक यू सो मच फॉर ऑल द एफर्ट्स पुट इन बाय द एंटायर टीम. या थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग. थैंक्स या थैंक्स मनदीप जी. शी इज अटेंडिंग फ्रॉम लंदन. या सो या लुकिंग फॉरवर्ड फॉर मेनी मोर परफॉर्मेंसेस.
the entire team performances as well as duo rocking duos. yeah Manjari ji aap bhi gaati hain, wo bhi main sabko batana chahunga, she also sings. Are nahi nahi, but wo to bathroom singing ho gaya, ye to aapka alag level pe hai. Very nice. Chalo, all the best. Okay, thank you. Yes, thanks. Thank bye. You. Thank you. Anyone else would like to share? रविंदर जी, ड्रीम गर्ल से तो मिलवा दीजिए, हम वेट कर रहे हैं. हाँ, वो भी लॉग इन करेंगे. अंकल है मेरे, मंदीप के डैडी हैं. सर भैया के ड्रीम गर्ल जो है ना, अभी वो हंसिनी बन के उड़ गई है, अभी थोड़ा अहमदाबाद के लिए निकली है. आ गई है. हेलो हेलो, यस आई एम हियर ड्रीम गर्ल स्पीकिंग. इट वाज रियली नाइस, very nice program, and Mandeep and Ravinder ji both were awesome, amazing. बहुत ही अच्छा गाया आप सबने, and best of luck for the future. Awaiting again, we are waiting for the new program. It was really awesome. आपके support के बिना possible नहीं. मैंने पूरा रास्ता मैंने छोड़ा ही नहीं, मैंने कहा नहीं सुनना ये program. Oh great. So I'm sitting in the train basically right now. चलो. So thank you so much. Yeah, thank you. Yes. Thanks Charan, thanks. Thank you so much. ये समा बांध दिया आप लोगों ने. Thank you for the dedication भाभी. मजा आया आप लोग को सुन करके, पुराने समय एक याद आ गए. मनी भाई, रविंदर जी और मंदीप भाई, बहुत बढ़िया गाया आप लोगों ने, और फिर से आपको पार्ट 2 में सुनना चाहेंगे. अरे क्या बात है, आप देखिए कौन कौन है. परिपन्ना अंकल जी, आंटी जी परिपन्ना, देखो कितना बढ़िया मंदीप, कितना अच्छा लगा. बहुत बढ़िया प्रोग्राम, बहुत बढ़िया, अच्छा लगे, एंजॉय कितना, बहुत मजा आया. चलो ग्रेट, गॉड ब्लेस यू. थैंक यू. हां जी, हां जी अंकल जी, हां जी, बहुत बढ़िया गाया. और वैसे भी जो पेरेंट्स हैं वो कभी भी अच्छा ही अच्छा महसूस करते हैं, और आगे के लिए भी और अच्छा होगा ये मनोकामना जाहिर करते हैं. तो बस बात है. थैंक यू अंकल जी. मंदीप दी आवाज तो अंकल लगी है, मंदीप की आवाज कैसे लगी आपको स्टूडियो की सुन के? अरे मंदीप इस लेवल पे गया कि वो शर्म हटा के कैमरे के सामने आया, वो एक सबसे बड़ी बात है. क्या बात है. वो प्रूव कर दिया ना उसने, अभी उसने आज प्रूव कर दिया, और आगे ऊपर वाले से यही तमन्ना रखते हैं, कामना करते हैं कि आपके सिर पे उनका हाथ बना रहे ऊपर वाले का जी, और इससे और आगे और अच्छा करे जी. थैंक यू जी. हाँ जी, थैंक यू पापा, थैंक यू मामा, थैंक यू राहुल भैया, थैंक यू सो मच, वेलकम भैया. आनंद, आई थिंक यू वांटेड टू से समथिंग, कैन स्विच ऑन योर वीडियो. बहुत ही बढ़िया प्रोग्राम हुआ मंदीप, रविंद्र भाई, आनंद जी, बहुत बहुत एंजॉय किया हमने. यस, बहुत इंटेंसिटी से गाया, और मंदीप का तो आई रियली लव द रेंज एंड द टेक्सचर ऑफ द वॉइस, स्पेशली ब्यूटीफुल टेक्सचर, वेरी नाइस, वेरी वेरी स्पेशल एंड गिफ्टेड एज सुधांशु आल्सो सेड. सो उसको अच्छे से तराशो, और ऑल द बेस्ट. थैंक यू. वी वुड लव टू हियर मोर ऑफ ड्यूएट्स. अरे सर ये माय सजेशन, इनका एक दिन का पुणे में आना और फुल डे हमने रिकॉर्डिंग करना. यस, नहीं आई थिंक आई कैन अंडरस्टैंड, बहुत राइट आई कैन अंडरस्टैंड, 13 सॉन्ग्स गाने के लिए कितना एफर्ट लगता है. हां, और आनंद जी के बारे में बताऊं कि इतना अच्छा फ्लूट बजाते हैं कि समा बांध देते हैं, इतने बढ़िया फ्लूट ले रहे हैं. आपकी दुआ है. हां, बहुत सीख रहा हूं. अरे बहुत अच्छा बजाते हैं. रविंद्र भाई की एक स्पेशल मेमोरी मैं अभी शेयर करना चाहता हूँ. उन्होंने एक गाना स्टार मेकर पे शेयर किया था, वो इंटेंसिटी की बात कर रहा था मैं, एक प्यार का नगमा है, एंड आई वाज लिसनिंग टू इट एट 11:30-12 इन द नाइट, और उस समय में मैंने रात को उनको फोन करके जगा दिया कि मेरे आंखों में आंसू थे, इतना इंटेंसिटी से गाते हैं. माई गॉड, वेरी वेरी टचिंग. यस, आई लव द इंटेंसिटी अ लॉट. Thank you so very much. Nice. Just a well wisher. All the best. Thank you, Anandji. Great. Thank you so much, Anand. Shantanu, you would like to say something? Shantanu is there.
अर्जुन जसबीर कौर रविंद्र जी. हाँ जसबीर कौर हमारे मनी का मनदीप से माय ब्रदर्स मदर इन लॉ है दिल्ली से हैं और Delhi. ये खुद इतना गुरबानी का वो करते हैं ना पार्ट बहुत अच्छा करते हैं. जसबीर आंटी जी प्लीज तुसी कुछ कहना चाहोगे. हाँ जी सत श्री अकाल जी. सत श्री अकाल जी. बहुत बहुत ही अच्छा लगा प्रोग्राम. इतना अच्छा कि मैं सोच भी नहीं सकती थी. आंटी हो सके तो हिंदी बोलो. ओके ओके ओके. मुझे पता नहीं था कि आपका आज प्रोग्राम आना है तो नेहा ने कहा. हेलो आवाज आ रही है मेरी? हाँ जी आ रही है. हाँ जी तो नेहा ने बोला तो उसी टाइम से मैं लेके सुन रही हूँ आपको. और दोनों का ही रविंदर जी का भी आपका भी दोनों का ही बहुत ही अच्छा लगा मुझे. और मतलब इंजॉय किया मैंने. और मैं सोच भी नहीं सकती थी कि इतना अच्छा आप गालोगे क्योंकि घर पे तो आपको सुना हुआ है. आप शाही फील करते हो बहुत ज्यादा. बहुत शाही है मंदीप. बहुत शाही है. दोनों का बहुत ही अच्छा लगा कि मतलब लग रहा था अभी खत्म ना हो सुनते जाए. थैंक यू आंटी. थैंक यू सो मच. बहुत अच्छा. गॉड ब्लेस यू. बाबा जी करें और अच्छा नेक्स्ट टाइम सुने आपको है ना. थैंक यू वंस अगेन आंटी. ओके बाय बाय. थैंक यू. हरजोत. हेलो हेलो पाल. पाल बोल रहे हैं. बहुत अच्छा लगा मनी दी आवाज फर्स्ट टाइम सुनी थोड़ी तो सुंदर है ना. आपकी तो सुंदर है मनी की मनदीप की फर्स्ट टाइम सुनी. और मम्मी कुछ कहना चाहते हैं. मम्मी आपसे बात कर रहे थे लेकिन म्यूट बटन चालू अभी हुआ. ये बात करो मम्मी से. हेलो मम्मी जी पैरी पहना जी. अंधेरो सदा सुखी रहो. बहुत अच्छा लग गया मनी दा भी और तुहाडा भी. हाँ जी बहुत अच्छा लगा है. और आगे आगे बढ़ो दोनों भाई जी है ना. यही हमारा आशीर्वाद है. सत श्री अकाल मासी. थैंक यू सो मच. दोनों आगे आगे बढ़ो हैं. हाँ जी थैंक यू. थैंक यू थैंक यू. आपका बड़ों अच्छा का आशीर्वाद है. हाँ ऐसा लग रहा था कि खत्म ही नहीं हो. देखते जाए सुनते जाए. बहुत बढ़िया. चलो खुश रहो बेटा. आबाद रहो. जी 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 थैंक यू बेटा. सिल्की सिल्की मंदीप के बारे में क्या बोलना चाहते हो. सिल्की मंदीप की वाइफ. वो एक्चुअली एक फंक्शन में है. वो तो शायद नहीं कर पाएंगे बात. बहुत अच्छा, वहां से अटेंड कर रहे हैं. वो पूरी फैमिली फंक्शन में गई हुई अटेंड कर रहे हैं वहां पे. इन्होंने बोला है कि इनकी वाइफ सबसे बड़ी क्रिटिक है इनकी. तो अब उनको आज उनका रिव्यू लेना बहुत जरूरी था कि कैसा लगा. मेरी वाइफ के हिसाब से अगर आवाज हो तो अरिजीत जैसी हो नहीं तो ना हो. अरे वाह क्या बात है. तो लेवल तो लेवल सेट कर दिया. तो अभी हम उस लेवल पे नहीं है. जब पहुंच जाएंगे तो. हरजोत जस्ट अ मिनट. शायद हरजोत में कुछ बोलना चाहेगी. हाँ वो एक दो मिनट मांग रही है. शांतनु जी यू वांट टू से समथिंग. अहमदाबाद से मेरे फादर इन लॉ एंड डैडी जी. हेलो डैडी जी. अनुराधा जी इज अ वेरी गुड सिंगर. अनुराधा जी हमारे हटके ग्रुप की. अनुराधा मस्ट से समथिंग. या यू शुड से समथिंग. हाय एवरीवन सॉरी. हरजोत इज देयर. Yes, sorry, I was just attending another ad hoc call that I got, but the whole entire function was really, really good. And I think we've seen Papa and Chachu work so hard on this, and that one day when they had to put in all of their sweat and blood into this recording, all these many songs in one day was very, very, it was a new challenge that I think they should be very proud of, that they've overcome this, because yes. It's not easy. And the recordings are done very well, and the whole presentation of it was also very engaging. So thank you so much for this delightful experience, Papa and Chachu. Thank you and Bata everyone else. In fact, thank you so much, Arjun. Thanks for attending the program. Of course. And for your kind words. Thank you so much. Jod. Yeah, great. So I think people want now Dobai Hatke part 2, looks like. So
get set ready and prepare yourself. So there are demands coming for singing specific songs, specific singers. Hindi part two bhi banao. हाँ जी बनेगा पक्का. दूसरा पार्ट टू भी बनाओ. जी जी चलो. हाँ जी थैंक यू सो मच एवरीबॉडी फॉर अटेंडिंग. अनुराधा बोलते मी. अनुराधा जी बोलनी सर. कौतुक करावा वाटतं ते यांनी रवींद्र भाईंनी जे गाणं म्हटलं झुम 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 शिरीष सरांनी ह्याच्यावर वाजवलं होतं मग अतिशय अतिशय छान गाणं म्हटलं. त्याच्यातलं यॉडलिंग आणि सगळ्या गोष्टी इतक्या अक्युरेट आणि मस्त म्हणाले तुम्ही की खूपच मजा आली ते गाणं ऐकायला. आणि मला माहिती की हे शिकवण्यामध्ये निखिल सरांचा खूप मोठा भाग असेल. पक्का पक्का. कसं लेवलला खाली खाली जायचं आणि मग कसं सुरू करायचं यॉडलिंग. तर मजा आली. आणि मनदीप सरांचं ते जब वी मेट मधलं गाणं होतं ना त्याला इतका हलकासा टच होता यॉडलिंगचा एका ओळीमध्ये इतका हलकासा होता. इतका व्यवस्थित टच दिला त्यांनी. तो खूप छान झाली. सगळी गाणी खूप छान झाली. पण म्हणजे ह्या मला खूप आवडलं प्रोग्राम. आणि सुधांशु सरांचं निवेदन एकदम मस्त खूप छान. कितीतरी टर्म्स नवीन मला नवीन समजले. मी त्यांना पर्सनल ह्याच्यात पण पाठवलं की नज्म आणि गझल मधला फरक सांगा म्हणून. आणि ते सांगणार आहेत आपल्या सगळ्यांना. पण मजा आली. थँक्यू व्हेरी मच. आणि दो भाईचा सेकंड टू भाई टू असा व्हायला. टू भाई टू. Great. Two multiplied so by two is two by two. Two by two. Thank you so much, everybody. Thank you. Thanks.